अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय कुकिंग चैनल। वेलकम हो गया आप लोगों का मेरे चैनल पर। आज हम अपने चैनल पर बना रहे हैं कहवा। आजकल ये बहुत सर्दी है, इसकी वजह से बहुत से लोग बीमार हो रहे हैं, बहुत से लोगों को नज़ला ज़ुकाम हो रहा है। तो इस वजह से मैंने सोचा क्यों ना मैं अपने चैनल पे कहवा बनाऊं। ये कहवा बनाएं, इस कहवे से बहुत फ़र्क पड़ता है। मैंने खुद 2-3 दिन हो गए वीडियो नहीं अपलोड की। मुझे बहुत ज़ुकाम नज़ला हुआ था, तो इसलिए मैंने खुद वीडियो अपलोड नहीं की। मैंने कहवा बना के पिया, इससे मुझे बहुत फ़र्क पड़ा। इसीलिए आप लोग ये कहवा बनाएं और ये पिएं। चलें अब चलते हैं आज की रेसिपी की तरफ। कहवा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने चीनी ली है 3 चम्मच, इलायची पाउडर लिया है, इसमें थोड़ा सा नमक लिया है, इसमें थोड़ा सा। उसके लिए मैंने ये दालचीनी ली है, ये इतनी थोड़ी सी। सौंफ लिए है आधी चम्मच, अजवाइन ली है इसमें थोड़ी सी। उसके अलावा लेमन ग्रास इसमें मैंने लिया है, ये सब्ज़ पत्ती कहवे की। लीमू से बहुत फ़र्क पड़ता है, इसीलिए कहवे में लीमू डाल के पिएं। अदरक भी आप लोग डालें, इससे बहुत फ़र्क पड़ता है। इसके लिए पानी लिया है मैंने 4 कप, और बॉयल हो के 3 कप बनेगा हमारा कहवा। चलते हैं अब रेसिपी की तरफ। ये देखें, सबसे पहले हम डेगची में पानी डाल देंगे अपना। ये मेरे पास पानी 4 कप है। हमने पानी डाल दिया। अब इसमें हम लोगों के पास जो अपनी चीनी है वो डाल देंगे, चीनी इसमें ऐड कर देंगे। ये आप देखें, इसमें हम लोगों का ये इलायची पाउडर और नमक हम लोग इसमें ऐड कर देंगे। और इसमें हम लोग अपने जो हमारे पास अदरक है, अदरक के जो पीसेस टूथ है, हम उसको डाल देंगे। और इसमें हम लोग दालचीनी डालेंगे, अजवाइन डालेंगे, और सौंफ अभी नहीं हम इसमें डालेंगे। पानी जब बॉयल हो जाएगा फिर हम इसमें सौंफ डालेंगे और अपना लेमन ग्रास डालेंगे। ये देखिए, अब हमारा पानी जो है थोड़ा सा बॉयल हो गया है, तो अब इसमें हम लोग अपने सौंफ ऐड करेंगे। सौंफ भी हमारे थोड़े से बॉयल हो जाएंगे। और हम लोग इसमें अपना ये लेमन ग्रास ऐड करेंगे, ताकि ये भी थोड़ा सा बॉयल हो जाए। चीनी इसमें मैं नॉर्मल रखी है। कुछ लोग होते हैं विदाउट शुगर कहवा पीते हैं, तो वो तो चीनी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। और कुछ नॉर्मल पीते हैं, तो मैंने जैसा मैं खुद नॉर्मल पीती हूँ, मैंने नॉर्मल डाली है। और कुछ लोग तेज़ चीनी पीते हैं, तो फिर मैंने 3 कप कहवा बनाया तो 3 चम्मच चीनी डाली है। जो लोग तेज़ पीते हैं तो फिर वो अपने हिसाब से ज़्यादा चीनी कर लेंगे। ये देखें, अब ये ऐसे बॉयल हो जाएगा। 2 मिनट्स में कहवा हमारा बॉयल हो जाएगा। फिर हम इसमें सब्ज़ पत्ती अपनी डालेंगे और फिर हमारा कहवा रेडी हो जाएगा। ये बहुत अच्छा कहवा है, जिसको नज़ला ज़ुकाम जो कुछ हो, ये दिन में 2 दफ़ा पिए आप लोगों का फ़ौरन ठीक हो जाएगा। और लीमू का इस्तेमाल लाजमी करें। ये देखें, अब हमारा ये बॉयल हो गया। अब इसमें हम लोग अपनी सब्ज़ पत्ती डाल देंगे, और सब्ज़ पत्ती डाल के हम लोग अपनी फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे 2 मिनट्स तक ऐसे ही छोड़ देंगे। देखिए, इस तरह फिर हमारा कहवा तैयार हो गया। ये देखिए, अब हम लोग कहवे को कपों में डाल देंगे। हमारा कहवा बन गया। अब इसमें हम लोग अपना लीमू डाल देंगे। ये देखिए, इस तरह करके लीमू डाल दें। आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को लाइक कर दें, और कमेंट्स में करके बताएं आपको कैसी वीडियो लगी है। मिलते हैं अब अगली वीडियो में। आज तक के लिए अल्लाह हाफिज़।